फिलहाल हम लोग दिल्ली एयरपोर्ट में हैं। ये दिल्ली एयरपोर्ट का हाल है। बारिश हो रही है, पूरे यहाँ के जितने ऊपर के थे ये सब नीचे गिर गए हैं। पूरा पानी भर गया है पूरी जगह में। और ये जनता का हाल है, दिल्ली एयरपोर्ट का हाल है। इको फ्रेंडली एयरपोर्ट है।